नमस्कार दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि फानुक सिस्टम में जो हमारी सीएनसी मशीन होती है उसमें बैकअप कैसे लेते हैं, इन सभी के बारे में मैं आपको बताऊंगा। और उससे पहले मैंने बहुत सी वीडियो बनाई थी कि लेटर में कैसे एडिटिंग करते हैं, कैसे देखते हैं, सिस्टम की को कैसे लॉक करते हैं। ये सभी वीडियो मैंने बनाकर बता दी है। और कुछ पीएलसी के बारे में भी बताया था मैंने, पीएलसी में प्रोग्राम कैसे बनाते हैं, एचएमआई में प्रोग्राम कैसे बनाते हैं, यदि डिस्प्ले पे हमें पासवर्ड लगाना है तो कैसे लगाएंगे। कुछ आरएलसी में मैंने लॉजिक बनाए थे। यदि वो वीडियो देख ली है तो बहुत बहुत धन्यवाद। यदि नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से भी आप देख सकते हैं। तो चलते हैं दोस्तों, आज कुछ नया सीख लेते हैं। आप देख पा रहे हैं कि श्याम पीएलसी प्रोग्राम चैनल्स। तो शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए और बेल का बटन दबाइए ताकि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलते हैं दोस्तों, अब मैं शुरू करके आपको बताता हूँ। देखो, सबसे पहले आपको क्या करना है, इस प्रकार के आपके सामने विंडो ओपन होगी तो मशीन आपको ऑफ कर देनी है। इस बात का विशेष का ध्यान रखना है। सबसे पहले आपको मशीन ऑफ करनी है। उसके बाद में आपको यहाँ पे एरो का निशान लग रहा है, यहाँ पे आपके पास मेमोरी कार्ड होगा, जो फ्लैश कार्ड होता है हमारा, वो कार्ड यहाँ पे लगा देना है। आजकल तो पेन ड्राइव भी आ रही है, लेकिन पहले वाले सिस्टम पे उसमें फ्लैश कार्ड आता है एक फानुक का अलग से ही, तो फ्लैश कार्ड ही लगेगा। लेकिन जो नए मशीनें लेटेस्ट वर्जन आ रहे हैं उसमें पेन ड्राइव का ऑप्शन भी आ रहा है। इसमें भी हालांकि पेन ड्राइव का ऑप्शन है, तो फ्लैश कार्ड आप लगा दीजिए। उसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, पीछे से किसी बंदे को एक को आपको जाकर पावर ऑन के लिए बोलिए। लेकिन आपको यहाँ पे देख पा रही है दो की है मेरी, ये इस की को आपको प्रेस करके रखना है, मतलब दबा के दोनों को रखना है। और फिर पावर ऑन करने के लिए बोलिए आप कि पावर ऑन कर दीजिए। आपका कोई भी दूसरा बंदा होगा या ऑपरेटर होगा, उसको पीछे खड़ा कर दीजिए और इस की को दबा के रखनी है आपको और पावर ऑन कर देनी है। और इसकी को कुछ समय तक आपको दबा के रखना है, जब तक ये मेरी इस प्रकार की विंडो आपके सामने ओपन होगी। जो मैंने 7-8 पॉइंट दिखाए हैं, इस प्रकार की विंडो ओपन होगी आपको। जब तक ये विंडो ओपन नहीं होगी, इसमें आपको पावर जो की के बटन है वो दबा के रखने हैं। यह एसरैम बैकअप के लिए, सिस्टम बैकअप के लिए, सिस्टम डाटा लोडिंग के लिए, सभी ये यूटिलिटी सिस्टम डाटा सेव, ये सभी आएगा। ये पूरी ऑप्शन आपके सामने ओपन हो जाएगा। इसको ओपन होने के बाद में आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको मेमोरी कार्ड आपका फॉर्मेट मारना है। वो भी दोस्तों आपके ऊपर है, आप मेमोरी कार्ड फॉर्मेट मारना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं। लेकिन आपके पास पता हो कि पहले से डाटा बहुत ज़्यादा है, तो आप समझ नहीं पाएंगे कौन सा हमारा बैकअप लिया है हमने, कौन सा नहीं लिया है। तो आप पहले वाला जो भी मेमोरी कार्ड में आपके पास बैकअप है वो अपने सिस्टम में डाल दीजिए। उसके बाद एकदम खाली रखिए, उसको फॉर्मेट कर देना है। तो फॉर्मेट के लिए आपको क्या करना है, 8 नंबर की पे आना है। आपको अप डाउन की से आपको 8 नंबर पे आ जाना है। मैंने दिखा रहा है, ये अप डाउन से की है, जो साइड में हमारी अप डाउन की होती है उससे 8 नंबर पे आ जाना है। देखो यहाँ पे अप और डाउन की लिखा हुआ है, ये 4 आपको नीचे ऑप्शन की मिलेंगी, तो अप डाउन से आ जाना है आपको। और 8 नंबर पे आके आपको सिलेक्ट कर लेना है। और सिलेक्ट करने के बाद में आपको दोस्तों वो पूछेगा आपसे मेमोरी कार्ड फॉर्मेट, हिट यस और नो, प्रेस की। तो आपको हिट वो पूछेगा कि यस या नो आप करना चाहते हैं नहीं करना चाहते हैं, तो आपको यस की दबा देने। जो यस वाली हमारी ये की है, ये आपको प्रेस कर देनी। देखो मैंने यहाँ पे बता रखा है। तो आपको समय, आपको कुछ समय तक आपको वेट करना होगा। और फिर नीचे आपको लिख कर आ जाएगा कंप्लीट द मेमोरी कार्ड, कि फॉर्मेट आपका मेमोरी कार्ड हो गया है। फिर आपको सिलेक्ट करना है आगे। तो इस प्रकार से आपको हो जाएगा। उसके बाद में आपको हमें क्या है, इसका बैकअप लेना है। तो आप 7 नंबर आपको दिख रही है सिस्टम डाटा यूटिलिटी, इस पे आना आपको। अप डाउन की से हमारी अप डाउन की है, आप देख पा रहे हैं मैंने साइड में भी एरो का निशान बनाकर बताया है। इससे आपको 7 नंबर पे आ जाना है और इसको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट की है आपके सामने, ये इसको सिलेक्ट कर लेना है। तो सिलेक्ट करने के बाद में आपके सामने एक दूसरी विंडो ओपन होगी, वही मैं आपको दिखा देता हूँ।
इस प्रकार की विंडो ओपन होगी और इसमें दो ऑप्शन आएंगे आपको, SRAM बैकअप, CNC टू मेमोरी कार्ड। क्या आपको CNC से मेमोरी कार्ड में लेना है या मेमोरी कार्ड से CNC में, आपको क्या करना है वो दोस्तों आपके ऊपर है। आप दोनों ही ऑप्शन है आपके सामने। यदि आपको CNC में के मेमोरी कार्ड में लेना है तो आप CNC से मेमोरी कार्ड सिलेक्ट करेंगे। ये देख पा रहे हैं हमारा, मैंने अभी CNC से मेमोरी कार्ड में लेना है मेरे को, इसलिए मैंने हाईलाइट किया हुआ है। ये रेड कलर आप देख पा रहे हैं, इसलिए मैंने रेड कलर किया है कि आप आसानी से समझ सकें कि हमें क्या करना है। तो नीचे हमारी सिलेक्ट की होगी, मैंने लिख रखा है सिलेक्ट मेन्यू एंड हिट सिलेक्ट की, तो आपको सिलेक्ट की दबाना है और हमें SRAM बैकअप CNC टू मेमोरी कार्ड यही सिलेक्ट करना है। इसके करने के बाद में आपको क्या करना होगा, नीचे सिलेक्ट की होगी, सिलेक्ट की को प्रेस कर दीजिए तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का विंडो ओपन हो जाएगी। इस प्रकार की विंडो ओपन हो गया आपके सामने। हमने मेमोरी कार्ड सिलेक्ट कर लिया है तो आपके सामने कुछ ये ऑप्शन आ जाएंगे, 4 ऑप्शन आ जाएंगे। जो मैंने सेम दिखा रखा है ये ऑप्शन, यही दोस्तों आपको डिस्प्ले पे मिलेंगे। इस बात में आपको डाउट मत करना, आप सेम आपको मिलेगा, इसी को आप देख लेना है और यही चीज आपको लिखी हुई जो मैंने लिख रखा है यही ऑप्शन आपको डिस्प्ले पे मिलेगा, ये गारंटी है। उसके बाद में आपको पूछेगा दोस्तों यू आर श्योर हिट यस या नो, ये मैंने लिखा हुआ नीचे आपको दिखा देता हूँ। देखो ये लिखा है यू आर श्योर हिट यस और नो, क्या आप श्योर हैं बैकअप लेने के लिए, तो आप यस या नो कर दीजिए। यदि आपको कोई डाउट है, कोई यदि प्रॉब्लम लगती है तो आप नो कर दीजिए। यदि कोई प्रॉब्लम नहीं लगती है कि आपको बैकअप लेना है, सब चीज़ हमारी ओके है, कि मेमोरी कार्ड भी लगा हुआ है, हमारे सिस्टम भी फॉर्मेट भी कर दिया है, अब हमें सिलेक्ट भी कर लिया है, तो आप उसके बाद यस की कर दीजिए। देखो मैंने हाईलाइट कर रखा है ऐसे, तो आपको यस प्रेस करना है, इस बात आपको ध्यान रखना है। यस प्रेस करने के बाद में कुछ थोड़ी देर आपको वेट करना होगा उसमें आपको, और आगे किस प्रकार की डिस्प्ले ओपन होगी वही मैं आपको दिखा देता हूँ। आपकी इस प्रकार की डिस्प्ले ओपन होगी और उसमें लिख के रहेगा हमारा स्टोरेज मेमोरी कार्ड, कि आपका डाटा मेमोरी कार्ड में जा रहा है। यहाँ आपको साइड में आपको जाते हुआ डाटा दिखेगा आपको 1 2 3 4 5 6 ऐसे, मतलब आपको गिनती हुई दिखेगी कि डाटा हमारा मेमोरी कार्ड में जा रहा है। तो अपने आप आपको पता चल जाएगा कि हाँ वास्तव में ही मेमोरी कार्ड में डाटा हमारा जा रहा है। तो इस प्रकार की विंडो ओपन होगी और उसमें लिख कर आएगा नीचे यहाँ स्टोरेज टू मेमोरी कार्ड, ये हमारा डाटा मेमोरी कार्ड में जा रहा है। तो आप एक एक टिप्स को ध्यान दीजिए, ये सभी चीज आपके सामने लिख कर आएगा, तो आप इसी को देखकर आप बहुत ही आसानी से अपनी CNC का बैकअप ले सकते हैं। यदि बाय द वे कोई प्रॉब्लम हो जाए तो आप बैकअप वापस डाल सकते हैं। तो ये बहुत ही जरूरी है दोस्तों कि बैकअप लेना। उसके बाद में आपको क्या होगा वही मैं आपको दिखा देता हूँ। उसके बाद में दोस्तों आपके पास लिख कर आ जाएगा कि SRAM बैकअप कंप्लीट हो गया है हमारा। ये देखो SRAM बैकअप कंप्लीट, हिट सेलेक्ट की। यदि आपके पूरा हमारा SRAM बैकअप कंप्लीट हो जाएगा तो अपने आप एक नीचे अंडरलाइन लिख कर आ जाएगा, जैसे मैंने दिखा रखा है ये SRAM बैकअप कंप्लीट, कि हमारा SRAM बैकअप जो भी लिया था हमने वो पूरा कंप्लीट हो गया है। तो सिस्टम में अपने आप लिख कर आ जाएगा नीचे, तो SRAM बैकअप कंप्लीट हो गया है। तो आपको उसके बाद क्या करना है, आपको सिलेक्ट की दबाना है। जो साइड में आपको हमें सिलेक्ट की यस अप डाउन की 4 की लिखी रहेगी, उसको आपको प्रेस करना है। करने के बाद में कुछ आपको वापस बैक आना है, तो इस प्रकार की डिस्प्ले ओपन हो जाएगी। 7 नंबर पे आप वापस आ जाएंगे। उसके बाद में आपको क्या करना है, हमें अप डाउन की से, हमारी अप डाउन की है उस पर एंड पे आ जाना है, क्योंकि हमारा बैकअप कंप्लीट हो गया है, हमने बैकअप ले लिया है, तो हमें वापस आना है। वापस आने पर आपको 7 नंबर पे आएंगे, 7 नंबर पे एंड की पे आएंगे। अप डाउन की से हमारी अप डाउन की है उस पर एंड पे आ जाएंगे। एंड पे आके आपको सिलेक्ट कर लेना है। देखो एंड की सिलेक्ट, ये मैंने लिखा हुआ है ऑलरेडी, सभी चीज लिखी हुई है, एक एक टिप्स आप ध्यान दीजिए। और सिलेक्ट करने के बाद में आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस होगा, जो पूछेगा आपको यू आर श्योर है, कि आप सही है, कि आप यस या नो, कि आप हिट की यस या नो, आपको क्या करना है, यस या करना है या नो, मतलब आप बाहर आना चाहते हैं तो पूछेगा यस या नो, तो आपको यस क्लिक कर देना है।
मैंने देखो यहाँ हाईलाइट दिखा रखा है यस को, तो यस प्रेस कर देना आपको। हर एक एक चीज आपको पूछी जाएगी कि हाँ आप सही है नहीं है, आप श्योर है कि आपको यस करना है या नहीं करना है। वो सभी चीज आप ध्यान दीजिए, और आपको करना है, यदि यस तो नहीं करना है तो नो, लेकिन हमें करना है तो यस कर देंगे, क्योंकि हमारा सभी चीज सही हो रहा है, इसलिए हम यस कर देंगे। उसके बाद में आपको कुछ लोडिंग डाटा सीएनसी, हमारा लोडिंग डाटा है वो सीएनसी में लोड होते हुए आपको दिखेगा पूरा। आपको यहाँ साइड में विंडो है, इस पे लिखता हुआ आपको दिखेगा ये लोडिंग होता हुआ डाटा। और कुछ आपको वेट करना होगा यहाँ पे लगभग 20-30 सेकंड के लिए। वेट करने के बाद में आपके सामने पूरी डिस्प्ले ओपन हो जाएगी। प्रोग्राम वाली हमारे जो मेन डिस्प्ले होती है वो आपके सामने इस प्रकार की डिस्प्ले ओपन हो जाएगी आपको, तो हमारा पूरा कंप्लीट हो जाएगा और आपको मेमोरी कार्ड निकाल लेना है उसके बाद में। तो आशा करता हूँ कि दोस्तों ये मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मैं आपके लिए नई वीडियो लेकर हाजिर हूँगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।